पीसी बिल्ड हुए हैं भाई, काफी अच्छे प्राइस में हमने ग्राफिक के साथ रेडी किए हैं। अभी तक जो पीसी एक ऑफिस वर्क और साइबर कैफे वगैरह के लिए जो भी हम बनाते थे उसमें कार्ड नहीं होता था, जो अब पीसी हुआ है ऑफिस वर्क के लिए, पर उसमें i5 के साथ है, रैम 8GB है, 4GB ग्राफिक के साथ है। और भाई जो टोटल पीसी है वो है हमारे 6 पीसी हैं विद मॉनिटर हैं, और जो टोटल पीसी की कॉस्ट आई है वो होने वाली है 16,500। और जो भाई को हमने दिया है धमाका, वो दिया है हमने 24 इंच का मॉनिटर के साथ। भाई आए हुए थे अयोध्या से, भाई अभी पेमेंट वगैरह कर रहे हैं, आप देख सकते हो अयोध्या से आए थे भाई। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। अगर आपको भी पीसी ऐसे चाहिए तो फटाफट आइए और पीसी बिल्ड कराइए और गिफ्ट ले जाइए।